फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त केतन पटेल और आप देख रहे हो सीक्रेट 7 टिप्स चैनल। दोस्तों, आइए मेरे इस चैनल में आप सभी दोस्तों का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। वेलकम टू माय चैनल सीक्रेट 7 टिप चैनल। तो दोस्तों, मैंने अगले वीडियो में बताया था कि आप सर दर्द के बारे में और उसके जो लास्ट में आपने देखा कि अ, किसी को भी सर्दी खांसी या कफ हो तो एक्यूप्रेशर से आप उसको उसका पॉइंट सही तरह से आप ढूंढकर उसको प्रेस करके आप उसको बिना दवा लेके आप एक्यूप्रेशर पॉइंट से उसको जड़ से मिटा सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिए ताकि आपको पूरी तरह से इस वीडियो जान सके। तो आप मेरे चैनल में नए हो तो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी को कि मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करके ही जाइए। प्लीज़, मेरे सब्सक्राइब काफ़ी कम है और मेरा ये वीडियो बनाने का कोई दूसरा मकसद नहीं है, बस आप सभी लोगों को हेल्प मिलता रहे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को देख रहे हो तो सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने में आपका कुछ नहीं जाएगा, बस मैं वीडियो इसी तरह से नई बनाता रहूँगा, आपको मिलता रहेगा। आपको देखना है तो देख के छोड़ सकते हैं, दूसरा कोई उसमें आपको पैसा भी नहीं लगेगा। तो प्लीज़ मेरे सब आप दोस्तों के रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और लास्ट में एक अच्छी वाली कमेंट भी डाल दीजिए ताकि मुझे भी अच्छा लगे कि मैं जी हाँ, मेरे दोस्तों ने कुछ कमेंट किए हैं। तो आइए हम शुरू करते हैं उस खांसी और कफ के बारे में, जो एक्यूप्रेशर पॉइंट कहाँ होता है। तो शुरू करने से पहले मैं आप सभी को बता देता हूँ कि ये आप कोई इस प्रेस पॉइंट को दबाने से कोई साइड इफ़ेक्ट या कोई चीज़ हो नहीं सकती। तो प्लीज़ आप इसको आजमा कर देखिए और महसूस कीजिए, फिर कमेंट में लिखिए जाके, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा और किसी भी दवा का कोई उपयोगी नहीं। आपको सिर्फ ये 2 पॉइंट है वो दबाने है और कुछ नहीं। तो आइए हम शुरू करते हैं। तो ये देख रहे हैं आप यहाँ से, ठीक है, ये वाला हिस्सा यहाँ से मैं मार्क कर देता हूँ अपने पेन से। ये वाला, ठीक है, इतना सा। इस पॉइंट को आप दोनों हाथों में ऐसे कोई भी पेंसिल या पेन ले लो, उसको प्रेस करके जाओ, ठीक है, ऐसे, और 2 मिनट तक दबाओ इसको। और ये देखो, यहाँ से ये आपका गले का भाग है और ये आपकी नाक है और यहाँ आपकी आँख दोनों साइड की होती है। ये आपका सर है पूरी तरह का, ये आपकी नाक है, ठीक है। और इसके नीचे का जो ये हिस्सा होता है वो आपका गले का है और यहाँ आपके फेफड़े होते हैं। तो इसको आप जितना भी कफ और खांसी आ रही है वो आपको जो छाती में कफ जमा होता है उसके कारण ही आती है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से आपको ऐसे लेकर कोई भी पेन ले लो, पेंसिल ले लो, उसको आपसे यहाँ से रोल करने का है, ऐसी तरह से, इस तरह से देखो, इस तरह से जितना भी प्रेशर हो आप सहन कर सके उतना आप प्रेशर दीजिए यहाँ से। और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। तो आप एक बार इसको करके ज़रूर देख लीजिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। इसी तरह से 1-2 मिनट तक इसको आप प्रेस करके रहिए। और यहाँ भी मैंने ये जो पॉइंट दिया है उसको आप ऐसे ही प्रेस कीजिए, एकदम बीच के हिस्से में आपको प्रेस करना है, ठीक है, इस तरह से। और यहाँ भी आपको 1-2 मिनट तक ऐसे पेंसिल या पेन को आपको प्रेशर देना है पूरी तरह से। आपका जो कफ है वो बिल्कुल भी चला जाएगा और आपकी खांसी भी नहीं आएगी आपको, ठीक है। और ये वाले हिस्से में यहाँ से ये मैं मार्क कर देता हूँ। यहाँ एक यहाँ है, एक ये पॉइंट, एक ये पॉइंट और एक ये पॉइंट,
इसको आप पेन से नहीं हाथ से यहाँ दबाओगे तो आपको जितना भी पुराना कप है वो जहाँ भी आपको दर्द हो वो पॉइंट है उसको आप 2-3 बार ऐसे घुमा के क्लॉकवाइज कर सकते हैं। और यहाँ देख लीजिए और यहाँ देख लीजिए, जहाँ भी आपको दर्द है को आप समझ लीजिए आपके फेफड़ों में, छाती में पुराना कफ जमा हुआ है वो एकदम से निकल जाएगा। और दोनों हाथों में यही तरह से मैंने जो सिखाया है बीच में एकदम वो आपको प्रेस करना है, सिंपल सा है। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप पूरी तरह से इस पॉइंट को समझ गए होंगे और इसी तरह से आप इस पॉइंट को दबाते आपका जो कफ और खांसी है वो एकदम से चले जाएगी। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग माय चैनल। मिलते हैं अगले इस वीडियो में, इसी तरह से मैं वीडियो लाता रहूँगा। तो प्लीज़ अगर मैं कहता हूँ आपको इस चैनल में आप नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब और शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और लास्ट में एक कमेंट भी कर दीजिए अच्छा वाला। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू।